ये Vivo Y20 मोबाइल है। इसकी अपन को चार्जिंग सॉकेट चेंज करना है। तो चलो इसको SMD की मदद से गर्म करके निकालते हैं बैग को। फिर इसके बाद में स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको निकाल कर मोबाइल को खोलेंगे। तो चलो बने रहिए वीडियो में। ये खुल चुका है अपना मोबाइल। ए रिंगर डिब्बी को निकाल दिया है। अब अपन निकालते हैं इसके CC बोर्ड टॉप पार्ट को। तो ये निकाल चुका है मिडल पत्ता। ये नेटवर्क वायर को निकाल रहे हैं। ये निकाल लिए नेटवर्क वायर। ये निकल चुका है अपना टॉप कार्ड। मोबाइल को अपन रखते हैं साइड से। अब अपन इसमें CC को चेंज करेंगे, चार्जिंग सॉकेट। तो चलो इसको SMD से गर्म करके निकालते हैं। हीट ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो CC बोर्ड जल जाएगा। अब अपने अपने हिसाब से अपना टेम्परेचर रखो। मैं अपने हिसाब से चलाता हूँ। सबका अलग अलग तरीका होता है काम करने का। आप अपने तरीके से करिए। तो चलो मैं आपको देखते रहिए वीडियो, इसकी मत कीजिए। ये सॉकेट निकल चुकी है। अपन इसको पेस्ट और रांगे की मदद से इसको अच्छे से फ्रंट को रांगा लगा के अब हम रांगा लगा के इसको ठीक कर रहे हैं। अब हम इसको दूसरी सॉकेट निकाल रहे हैं। इन सॉकेट लगाएंगे न्यू। ये पहले क्लीनर से क्लीन कर लो अपने CC बोर्ड को। हमने कर लिया है। अब न्यू CC लगाएंगे इसमें। तो ये रही न्यू सॉकेट। अपन इसको लगाते हैं। पहले अपन बोर्ड को गर्म करेंगे, इससे कि सॉकेट जले ना, सही से फिट हो जाए। अगर सॉकेट फैले रख देंगे तो सॉकेट जल सकती है।
ये लग चुकी है सॉकेट। अब हम इसको थोड़ा कहिए की मदद से और अच्छे से सोल्ड कर देते हैं। ये लग चुकी है सॉकेट। चलो अपन इसको चेक करते हैं चार्ज होता है कि नहीं। चलो टॉप कार्ड को लगाते हैं मोबाइल के अंदर। ये लगा दिया हमने टॉप कार्ड। ये सीसी पत्ता लगा दिया। ये नेटवर्क वायर लगा दिया। ये खुला रह जाएगा तो नेटवर्क नहीं आएंगे। लग चुका। चलो चेक करते हैं डाटा केबल लगा करके। तो देखो ये अपना मोबाइल चार्ज होने लगा। देखो अच्छे से चार्ज होने लगा। देखते हैं। ये देखो ये हो रहा है अपना मोबाइल चार्ज। अब हम इसको करेंगे पैक। ये रही इसकी रिंगर डिब्बी। इसको कसते हैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से। इसको अच्छे से बिठा लेंगे और ये इसको पैक करके स्क्रू लगा देंगे। ये स्क्रू कस चुके हैं।
एक कैमरा ग्लास लगा दिया। इसके बैक ढक्कन को अपन ट्यूब से चिपका देंगे। ये सिम लगा दी कस्टमर की। इसको ट्यूब से चिपका के पैक कर देंगे। इसको ऑन करके फिर देखते हैं चार्ज होता है कि नहीं।